हादी है ना जिस टाइम वो अच्छी ना फिर उस बस ही ना रड़ाहट हूँ मिकी लगी हुई है गर्मी तो फिर हाँ जी माड़ियो भैनों तो माड़ियो पढ़ेयो अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला तुसा की आबाद ते शाद रखे, अल्लाह ताला सलामती विच रखे, अल्लाह ताला खुशियां देवे ढेर सारियां, अल्लाह सारियां दी परेशानियां दूर करे। ते यकीन करो ये मिकी माड़े दिल है कि अज बड़ा सुकून होया वा जो माड़ियां पढ़ेइयां। वाकई सही गल है, मुहब्बत करने वालियां ने, प्यार करने वालियां ने, बहुत सारियां माड़े वास्ते दुआवां कीतियां ने। अज तुसां दियां दुआवां नाल तको हांडियां ते रोटियां ते क्या चीज़ां बनाने पीने ते सेहत होवे तो सब कुछ है, जो सेहत नहीं है तो कोई चीज़ नहीं है। तो ये दुआ करनी चाहिए अल्लाह ताला कोलू, या परवरदिगार असां की सेहत वाली जिंदगी दे, ते जितनी जिंदगी भी है तो सेहत वाली होवे। अल्लाह मुथाजी ना कुछ नहीं देवे, परेशानी ना कोई होवे, ये सारियां खुशियां होवन। यकीन करो तुसां की पता है सन 2025 लगा तो होश ही को नहीं रहा जो किसी भैन भरा की कोई मुबारक दें नवे साल नहीं, या कोई उन्होंने वास्ते कोई दुआ करा। मैं आनी सा बस कोई माड़े वास्ते दुआ करे तो मैं जल्दी जल्दी ठीक हो जाऊँ तो उठी करा तो अपन भणेइयां वास्ते फिर ढेर सारियां दुआवां करा। चलो असां वास्ते नवा साल ही है, अज ही शुरू होया। तुसें पता कल्ला ने माशाअल्लाह उठे हुए हैं, खाने पीने भी हांडी भी बनाने, वीडियो भी अपने भैन भरावां वास्ते बनानी पई। मैं है चलो अज नाल शेयर करी छोड़ा ने। जो सब नालों पहले बनान लगे थोड़े जे चावल कियां तुसां पता है असां खाने वाले 2 बंदे साहब और आखने ने ना अजे तक मैं चावल ना पकाना ना पकान देना ते ना खाना। वो गए ने बाहर, असां आख्या चलो असां फटोफट थोड़े जे चावल सिदरानी अम्मी बनाई किन्ने। हुण दिहाड़ी जेड़ा ना भुख लगी हुई है ते तुसें पता है तक्की सकने हो। कपड़े साढ़े जेड़े सन धोने वाले मशीन भी नाल लाई हुई है कपड़े धोने वास्ते। जेड़ा मैं है पहले सब नालों अपनी धी की बनाई के दियां चावल, ते फिर जेड़ी अगली हांडी होसी ना वो भी अपनी भणेइयां की दसां अज फिर हांडी विच कल तो बनाई सी कड़ी। माशाअल्लाह बहुत सुकून आया, खाई के भी आया, मज़ा आया। आखी ना जो कदू ने कसमें भुखे सां ते रोटी स्वादे नहीं खानी को नहीं। ते अज जेड़ा ना अपनी भणेइयां की दसनियां जे अज मैं केड़ी चीज़ बनाउण लगी हाँ ते वो भी अपनी भणेइयां की शेयर करनी है। ते जेड़ा अगला व्लॉग उसी वो भी अपनी भणेइयां नालों नाल दससां, गल्लां भी नाल करसां, चीज़ां भी नाल दससां, काम भी जेड़े जेड़े करसां वो भी अपनी भणेइयां की नाल दसां। सब नालों पहले माड़ियां भणेइयां की नवा साल जेड़ा है ना माड़ी तरफों अज मुबारक। अल्लाह ताला सारियां की अपनी समान च रखे। नवा साल जेड़ा आया ढेर सारियां सारियां वास्ते खुशियां किनी के च ते ढेर सारियां कैसे ना जिन्हां परेशानियां ने अल्लाह ताला वो भी सारियां दियां दूर करे ते नवा साल सारियां वास्ते खुशियां वाला होवे। ते कियां माड़े वास्ते तो बहुत सारियां खुशियां ने, वो जेड़े माड़े अगले व्लॉग होसन ना वो फिर मैं अपनी भणेइयां की नालों नाल दससां। जब माड़े वास्ते नवा साल जेड़ा आया वा ये माड़े वास्ते कितनियां सारियां खुशियां किनी के आया वा वो भी अपनी भणेइयां नाल शेयर करसां। हुण बनाने चावल ते अगली गप बाद। हाँ जी माड़ियो भैनों ते माड़ियो भणेइयो, मौसम ना हाल तो तुसां तक्की सकने हो, खास तौर पर पाकिस्तानी या अज कितनी सख्त धुप है। तो मैं आख्या चलो नाल जड़ा ना धुप्पे च मशीन भी लाई किना ते नाल कपड़े भी धोई किना, अपनी भैन भरावां नाल गप भी लाई किना ते नाल जड़ा खाना पीना वो तुसें पता फिर नाल चलना रहना। होर जड़ियां गप्पां ने वो भी फिर तुसां की नाल बाणी रह कम भी नाल करनी रह। ज़ाहिर फिर इक्के कम्मां पर बई जाओ, जा कपड़े धोवो तो जा फिर हांडी बनाओ तो जा फिर कोई काम होर करो। फिर भणेइयां नाल गप्पां तो नहीं लगनियां ना। नाल मैं अपनी भणेइयां नाल गप्पां लां ते नाल मैं अपनी भणेइयां की दसां जो मैं तको माशाअल्लाह सेहत होवे तो कसम हाय अल्लाह जी, सेहत होवे तो सब कुछ है, जब सेहत नहीं है तो यकीन करो कुछ भी नहीं है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ना करम है, रहमत है अल्लाह नी। कपड़े तुसें तक्की सकने हो एड्डे सारे होए वे सन ते फिर धोन भी कोनी हो धोते भी कोनी। असां आख्या चलो कोई गल नहीं लाई सट्टने रहे। असां आख्या सेहत होसी तो सब कुछ कम सारे होई जासन। मैं है हुणे कपड़े फटोफट जेड़े ने ये धोई के रखी छोड़े ने, ये मशीनां चों कड्ढने वाले ने ते ये मशीनां च बाहने वाले ने। अपने जेड़े ने वो इस्त्री करी के वो तक्की सकने रखे हुए ने। जो हुणे फटोफट नाल नहाई भी किणसां, दिल करना जे ठंडा थोड़ा जा पानी होवे तो फिर ना। जे धुप तो जरा एक बहुत ना माड़ियो भणेइयो तो को कितनी सख्त धुप लगनी, इतनी यकीन करो आखी ना कुदरे हाड़ा जेठा नहीं। ये शुक्र है थोड़ी थोड़ी नाल मट्ठी हवा चुली भी है ते हवा की वजह तू जड़ा ना फिर थोड़ी जी गर्मी जड़ी है ना सख्त लगनी। तो जड़ा माड़ा हादी है ना जिस टाइम वो अच्छी ना फिर उस बस ही ना रड़ाहट हूँ मिकी लगी हुई है गर्मी
ਤੇ ਫਿਰ ਤੱਕੋ ਨਾ ਦਾਦੋ ਫਿਰ ਉਸ ਨਾਲ ਤੱਕ ਫਿਰ ਕਿਵੇਂ ਮੱਲੀਆਂ ਕਰਨੀ ਜੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਕੀ ਹੁਣ ਯਾਦ ਆਈ ਗਰਮੀ ਵਿੱਚ ਹੈ ਸਰਦੀ ਸਾਰੀ ਕੱਢੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਉਸ ਲੈ ਨਾ ਦਾਦੋ ਨਾ ਜਾਣਾ ਦੀ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਅੱਜ ਕਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ ਜਿਸ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਅੱਛੇ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਆਉਣ ਜੇ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਨਾ ਹੋਈਆਂ ਨਾ लगी जासी पता सैल करने ना फिर सैल करसे हुए फिर बैठे रहते ना आराम नाल ऐसी थले है ना असा करसा ना सैल वो उसकी रक्षा ना अंदर तू बो घर पैरा कर दादी ने कराना तो मैं जुलियाँ अपनी नूह ते पुत्रे नाल सैल करने ते है ना उन्होंने वास्ते खिलारे हुए ने माल्टे जो उन्होंने नसीबा च होए वो भी अच्छी के खासन ऐ तकी सकने फिर जेड़े तुसें पता फिर खाने नी चीज़ें मर जाती हो फिर जेड़ा अच्छना फिर कोई बच्चे आई जाने ने खाला जी इत्थे 2 माल्टे लाई किना ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਕਹਿ ਆਖਿਆ ਇਹ ਨਾ ਬੱਚਾ ਮੈਂ ਨਾ ਦੇਣੀ ਆ ਮੇਰੇ ਹਾਦੀ ਨੇ ਖਲਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਫਿਰ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਨਾ ਖਾਣੇ ਨੂੰ ਚੀਜ਼ ਇਸੇ ਮਾਰੇ ਚਲੋ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਸੀਬਾਂ 'ਚ ਹੋਏ ਉਹ ਵੀ ਖਾਈ ਕਿਨਸਨ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜਿਸ ਨੇ ਨਸੀਬਾਂ 'ਚ ਸਨ ਉਹ ਤਾਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਖਾਸਨ ਤੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਉਹ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਜੁਲਣੀਆਂ ਥੰਦੇਲ ਵੀ ਦੱਸਣੀਆਂ ਉਹ ਵੀ ਬੜਾ ਸਾਰਾ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਕਿ ਹਾਂਡੀ ਬਣਾਣੇ ਰਵਾਰ ਚਟਣੀਆਂ ਬਣਾਰ ਫਿਰ ਤਾਂ ਖਤਮ ਹੋਈ ਜਾਇਆ ਚਟਣੀਆਂ ਹਾਂਡੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਾੜੀ ਧੀਓ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੰਦੇਲ ਵੱਧੀ ਗਿਆ ਇਹ ਵੀ ਆਖਣੀਆਂ ਅੱਜ ਧੋਵਾਂ ਨਾ ਕੱਪੜੇ ਨਾ ਧੋਵਾਂ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਫਿਰ 2 ਦਿਹਾੜਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹਾਂਡੀ ਹੋਸੀ ਨਾ ਉਹ ਮਾੜੀ ਹੋਈ ਜਾਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਨਾ ਗਰਾਂ ਤੇ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਜਿੱਥੇ ਮਾਤਮਾ ਹੋਈਆਂ ਵਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਾਸਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਘਰ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾੜੇ ਭਣੇਈਆਂ ਉਮਰਾਂ ਕਰੀ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਜਾਸਾਂ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਣੇ ਤੇ ਬੜੇ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਕਮੈਂਟ ਅੱਜ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਾ ਮੁਕਾਣੀਆਂ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਦੇ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਕਰਸਾਂ ਕੱਪੜੇ ਧੋਈ ਕੇ ਜੀ ਮਾੜੀਓ ਭੈਣੋ ਤੇ ਮਾੜੀਓ ਭਣੇਈਓ माशाअल्लाह माशाअल्लाह तकी सकने हो अज मैं बनाने लगी हाँ बकरे ना गोश्त इस वजह तो बनाने लगी हाँ जो काफ़ी देर ना रखा हुआ नाल मशीन लाई हुई थी नाल मैं आख्या तंदूरी पर रखा तो नाल तंदूरी भी बली जासी नाल टापा भी लाई किनसा नाल गोश्त वो भी गली जासी असा अज बनाने लगे हाँ थोड़ी जी यखनी बकरे ना गोश्त आंदा सा मैं थोड़ी जी यखनी बनाने हाँ तो नाल पीने आ थोड़ा जा मतलब खांसी ना ज़रा दवाइयां नाल तो खास आराम को नहीं आया चलो मैं खाने अज पीने यखनी बकरे ने गोश्त है नहीं तो तकने जे इस नाल मत आराम आई जाए तो चीज़ां जड़ियां ने मैं तुसें दसी छोड़ा मैं तैयार करी के रखी छोड़ियां ने ए थोड़े जे बस ज़्यादा ना बनियां थोड़ियां जियां एवं करारा जड़ा ज़रा तुसें पता फिर सूप भी थोड़ा जा करारा होवे तो तां पीण होना कच्चा पानी भी तो नहीं पीना होना ਇਹ ਨਾਲ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਰੱਖੀਆਂ ਵਾ ਗੁੱਲੀਆਂ ਤੇ ਇਹ ਨਾਲ ਹੈ ਦਾਲ ਚੀਨੀ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਬਾਫਾ ਇਹ ਇੱਕ ਟੁਕੜਾ ਇਹ ਬੜੀ ਇਲਾਚੀ ਵੀ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਬਾਫਾ ਨਾਲ ਇਹ 2 ਟੋਟੇ ਬਣੀਆਂ ਦਾਲ ਚੀਨੀ ਨੇ ਇਹ ਦੂਈ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਦਾਲ ਚੀਨੀ ਹੈ ਇਹ ਚਲ ਇਹ ਵੀ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ बई छुड़ने थोड़ा जहा जैका जड़ा है ना तुसें पता फिर यखनी ना जड़ा है ना थोड़ा जहा मज़ेदार हो जाना प्याज पूज ना पाने जब प्याज नाल जड़ा है ना तुसें पता है वो स्वाद जड़ा है ना इ'यां लिस्सा जहा हो जाना तो प्याज ना मज़ा को नहीं होना थोड़ी जी अदरक होवे अदरक की तुसें पता ना खांसी वास्ते आने ने अदरक ना शरबत कहवा बनाई के पीवो तो खांसी दूर हो जानी थोड़ी जी अदरक ते लसन जड़ा ना ये फिर विच पाई छुड़ने ते उधर गई नाल बस अदरक ना तुसें पता ना वैसे भी कावा शावा बनाई के पीवो तो उस नाल थोड़ा जा ज़ायका जड़ा ना सही हो जाना तो कोई कितना सहूलत होगी नाल सालन ही तैयार बनी जाती नाल एक जूस भी बनी जाती यखनी वो भी तैयार हो जाती तो नाल टापा भी लगी जासन तो कितने कम हो जाने ने तो तुसां की पता नहीं महसूस होना उसी या ना होना उसी मिकी काफ़ी सारा मैं पहले तक गौर की को नहीं है जकियाँ उठे को नहीं है काम जो को नहीं किया गौर कैसे नहीं करा कल ना जरा मैं काम करन लगी है ना कराया ना तो मिकी थोड़ा जा महसूस होया जब दिहाड़ थोड़ी जी मिकी लम्मी लगी थोड़ी जी इतनी सारी जड़ी है ना दिहाड़ बधी गई है तुसा भैणा भरावां की महसूस होया या नहीं होया मिकी तो थोड़ा जा महसूस होया जा ज़्यादा नहीं बड़ी हुई इतनी सारी बड़ी होएगी चलो ये भी थोड़ा जा फायदा हो गया रात तो यकीन करो सर्दियाँ नहीं लम्मी होनी है लम्मिया पई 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 एक बंदा बीमार होना उतरों रात लम्मी होनी है कसमें पासे भी दुखने तो हुण बनाने हांडी रोटी ना करने तो कम होर तो घरा ना हो गया तैयार तो नहाना जड़ा है ना वो लाजमी है कपड़े मैं तैयार करके रखे हुए ने
उतनी देर जितनी देर एक यखनी माड़ी तैयार होसी उतनी देर में नहाई के आई जासा फिर अपनी भैणों नाल गप लासा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जितने भी साढ़े फाइन पूरी दुनिया ही तकना ले अल्लाह ताला उनकी सेहत है, अल्लाह ताला उनकी सोमान भैणों भ्रो अज मंगला डैम ही आया माशाल्लाह नाल अपने भैणों भ्राओं की व्यू चेक करी होना दसी होना माशाल्लाह दरिया कैसा माहौल है। डैम भी बड़ा सोहना है। सिर्फ भैणों भ्राओं नहीं बारिश नहीं दुआ नहीं जरूरत है इंशाल्लाह बारिश होए तो सारे निजाम सही हो जाए। तो हुण दसने डैम ये तो कोई कणक रही उन्हें कितनी सोहनी हरियाली पर सिर्फ ये गल है कि बारिश की जरूरत है तो बाकी सारे निजाम सही हो जाए इंशाल्लाह इंशाल्लाह। डैम ने भैणों भ्रो माशाल्लाह माशाल्लाह सिर्फ बारिश नहीं जरूरत सारे निजाम सही जैसे माशाल्लाह। इसकी आने ने साढ़े डडियाल दान गली पुलै पर भी जाइए भैणों भ्रां की दसो भैणों भ्रां की पुलै पर खली तो इंशाल्लाह उच्ची जाओ है साढ़ा मछुआरा अपने भैणों भ्रां असां इस मच्छी भी असां तो पार असां भैणों भ्रो बेही गए मच्छी नाल की डैम ना व्यू दसा माशाल्लाह माशाल्लाह ज़बरदस्त ज़बरदस्त। सादा उसकी स्टार्ट करो ना ज़रा। नाल ही भैणों भ्रो बर्बाद मकान ही की दसी होना इत्थै कोई बंदा नहीं रहना। यह भैणों भ्रो रस्से न पुल होना सी एक टाइम होना सी सिंगल रोड होनी सी तो यह रस्से न पुल होना सी साढ़ा दनगली ने ये रस्ता होना तो बड़े मुश्किल ना जाने होने से तो हुण बन गया ने यह पुल माशाल्लाह माशाल्लाह। पुलै ने पारी साइड तो ऐसो की मच्छी ना भी माशाल्लाह खासो तो पता लिया सी मंगला डैम नी मच्छी यह भैणों भ्रो इन्होंने बोर्ड है इतने ऐसो की मच्छी देसन तली तो माशाल्लाह मज़ा असी संगी सही सोहनी ताज़ी मच्छी माशाल्लाह जी माशाल्लाह। बिल्कुल दनगली पुलै ने पर इन्होंने दुकान तो तुसा ऐसो की तली तो देसन माशाल्लाह खाई तो स्वाद है क्या किस तरह तलने हो जी सो ग्रिल करने माशाल्लाह ज़ायका बड़ा सी जी बड़ा ज़ायका सही है सही है। ये बिल्कुल दनगली ने पुलै पर सो पारी साइड था इंशाल्लाह तो इतना बेस भी बहने नहीं बड़ी सोहनी जगह तो नाल सो की मच्छी भी सोहनी तली दे देसन इतना सो की हर किस्म की तली दे देसन बिल्कुल भैणों भ्रो दनगली पुलै पर जाने पे पुलै ने व्यू अपने भैणों भ्राओं की दसो बाबे यूसुफ गिलानी उसने दौर च पुल बनया जबरदस्त। ये माड़े भैनों भ्रो मैं आज़ाद कश्मीर की तरफ खलता हुआ जिथे मैं खलता हुआ ये आज़ाद कश्मीर ना हदूद है। ये पुल पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीरी बॉर्डरी लैंड है। पहले यह पुल होना सी रस्सियां वाला उस तो बाद यह बनया पुल बहुत सोहना मैं अपने भैनों भ्राओं की दसी होना माशाल्लाह सोहना पुल है। तुम कदे आए हो आज़ाद कश्मीर रस्ता कलर सईदा सोहना पुल है
तो डडियाल सो जाई सकने हो इस पुल पर कड़े पुल अपने उस पुला पर सो कदा निकलते हो को निकलते उस पुल पर निकले फटे होने से खड़ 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 करने होने सन ते दिल जड़ा बड़ा डोलना होना सी कि कड़ा ले जड़ा ना ये फटा ना भजी जाता इन्हों गड्डी वै थल्लै पी ए पैना पर पुल होना सी ये फटे लगे होने से इन्हें अपने गड्डियां जानियां होनियां सी ते दिल बड़ा डोलना होना सी कि इन्हें फटा भजी दा गड्डी इन्हों दरिया ही टेई पिया मैं काफी अरसे का गड्डी छड़ी चलाना लेकिन मैं पहली दफा गड्डी इस पुला पर चढ़ी है हाँ यकीन जानो कि बड़ा ही खौफ लगा वो फैलाना सी ना ज़्यादा खौफ लगा लेकिन फिर मैं दलेली करी ना मैं कलमा पढ़ी ना मैं जड़ी अल्लाह ताला कर सर इंशाल्लाह तो यकीन जानो कि मैं पहली दफ़ा जाना मैं है डरना गया लेकिन वापसी बंदा मुड़िया ना फिर बोला मैं ज़्यादा जाने सारा रास्ता गया सुना तो फिर कोई खौफ नहीं वापसी तो झाका पट्टन गया ना पहली दफा जड़ा बंदा जाना सी डरना होना सी इस पुलै पर आवाज़ देना वो खड़ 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 करने से फटे सारे हलने होने थे है भी रस्से हाँ रस्से होने से बंदे बंदा वो डरना होना सी उस पुलै पर बस